इधर उधर की छोड़ो, सीन सुल्तान से सुनो, असली सीन क्या है। सलाम आबाद में आज वो मंजर देखने को मिला जिसे लोग कयामत की एक झलक कह रहे हैं। सुबह के वक्त अचानक आसमान से बर्फबारी और शदीद जालाबारी शुरू हुई। ऐसे औले पड़े जैसे आसमान से पत्थर बरस रहे हों। दरख्त जड़ों से अखड़ गए, घरों की खिड़कियां टूट गईं, गाड़ियों के शीशे छलनी हो गए और पूरे शहर में तबाही का समा छा गया। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं हुई। बर्फानी तूफान के थमने के बाद लोगों ने सड़कों पर एक अजीब व गरीब मंजर देखा। सड़कों पर रेंगती हुई सांप जैसी सफेद, ठंडी लेकिन जहरीली शक्लें नमूदार हुईं, जो रास्ते में आने वाली हर चीज को चाटती जा रही थीं। गाड़ियों के टायरों को खा रही थीं, प्लास्टिक पिघला रही थीं, और ऐसा लग रहा था जैसे कोई अनदेखा दुश्मन जमीन पर छोड़ दिया गया हो। इस्लामाबाद के शहरी खौफजदा हैं और ये सवाल हर जबान पर है, ये सब क्या था? मौसम, अजाब या कुछ और? कुछ लोग उसे फितरत का इंतकाम कह रहे हैं, कुछ किसी तजर्बे का नतीजा, और कुछ सिर्फ अल्लाह की तरफ से तनबिया। जो भी हो, एक बात तय है, इस्लामाबाद में आज जो हुआ वो आम नहीं था। और बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि ये सब कुछ इसलिए हुआ क्योंकि जब फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों की मदद करने का वक्त आया तो हम खामोश रहे, लातालक रहे और बेहिस हो गए। अल्लाह ने शायद अब खामोशी तोड़ दी है और याद दहानी करवाई है कि जुल्म के खिलाफ ना उठने वाली कौमें खुद भी बेरहमी का शिकार हो जाती हैं। ये था आज का सीन सुल्तान से, जहां हर खबर बनती है शाही सीन।